हाय, आई एम गजेंद्र कुमार। ऑडियो केबल पार्ट 1 में हमने केबल रेजिस्टेंस के बारे में बात कही थी, साथ ही साथ ट्विस्टेड पेयर केबल के बारे में भी कुछ बातें डिस्कस की थी। केबल में ट्विस्ट के कारण एडी करंट लॉस होता है। एडी करंट लॉस ऑडियो सिग्नल को भी लॉस करते हैं क्योंकि ये वायर स्ट्रेट अलाइन नहीं होते। वायर स्ट्रेट अलाइन नहीं होने के कारण हमको ऑडियो सिग्नल में भी लॉस होता है, वो एडी करंट के कारण ही होगा, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन डायरेक्टली फ्लो नहीं हो पाते हैं। इस कारण ये लॉस होते हैं, माइन्यूट होते हैं। साथ ही साथ अगर किसी इंस्ट्रूमेंट के केस में केबल को अगर हम टच करते हैं या केबल एक दूसरे से टच होते हैं, इस केस में भी हमारे पास केबल पे नॉइस इंटर हो जाते हैं। इस पे इंटर होते हैं, उसे ट्राइबो इलेक्ट्रिक नॉइस बोलते हैं। और ये नॉइस इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज या इलेक्ट्रोस्टैटिक इफेक्ट के कारण होते हैं। इस नॉइस इंटर होने की वजह से क्या होता है कि माइन्यूट टेक्सचर वाला साउंड वो डिस्टर्ब हो जाता है, मतलब वो हमको प्रॉपरली सुनाई नहीं देगा या वो लॉसेस हो जाएंगे उस टेक्सचर, मतलब फाइन इंस्ट्रूमेंट का जो साउंड होता है वो वहाँ पे वो हमको प्रॉपरली नहीं मिल पाता है। अब हम डिस्कस करेंगे केबल कैपेसिटेंस को, है ना। हम धीरे धीरे जो इसके सारे कंपोनेंट है उसको सारी वीडियो में कवर करते जाएंगे। अब हम डिस्कस करने वाले केबल के कैपेसिटेंस को। हम सभी को मालूम है कि हम सभी को मालूम है कि जो कैपेसिटेंस होता है वो एनर्जी स्टोर का काम करता है। हाँ, तो वैसे ही ये एनर्जी जो स्टोर होती है वो एनर्जी जो केबल की कैपेसिटेंस के कारण जो केबल पे एनर्जी रहती है, जो जिसे हम केबल कैपेसिटेंस बोलते हैं, ये एनर्जी भी जो ऑडियो फ्रीक्वेंसी होती है इसको प्रॉपरली वेव पे डिलीवर करने में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। ऑडियो केबल के केस में केबल कैपेसिटेंस ऑडियो सिग्नल को ट्रांसफर करने में हेल्प करती है, जिसकी वजह से स्पीकर पे क्रिस्पनेस का जो साउंड होता है, जो क्रिस्प साउंड बोलते हैं हम, वो बढ़ जाता है, जो कि हाई फ्रीक्वेंसी के कारण होता है। हम देखे होंगे कई बार स्पीकर के भी पास स्पीकर ड्राइवर जो बोलते हैं उसके पास में कैपेसिटेंस कनेक्ट किए रहते हैं, तो वो कैपेसिटेंस भी हमको हाई फ्रीक्वेंसी प्रॉपरली मिल सके इसलिए हम उसका यूज़ करते हैं। इस फैक्टर को ध्यान नहीं देते हैं तो एम्पलीफायर हीट अप होगा, साथ ही साथ स्पीकर ड्राइवर भी हीट अप होगा, जिससे स्पीकर ड्राइवर की लाइफ है वो धीरे धीरे कम होने लगेगी। क्योंकि यह जो स्पीकर हीटअप होगा उसके कारण क्या होगा कि स्पीकर मैग्नेट है वो भी हीटअप होते हैं। तो स्पीकर मैग्नेट जब हीट होते हैं तो उसकी जो मैग्नेटिक इफिशियंसी है वो धीरे धीरे लॉस होते जाती है। तो यही एक कारण है कि केबल पे जो कैपेसिटेंस है या अच्छे क्वालिटी का केबल हमें यूज़ करना चाहिए। अब कैपेसिटेंस का इफेक्ट फ्रीक्वेंसी पे कैसे होता है, जो फ्रीक्वेंसी हम डिलीवर करते हैं एम्पलीफायर के थ्रू, या वो फ्रीक्वेंसी अगर हम स्पीकर का केबल का कैपेसिटेंस सही नहीं होगा तो वो क्या इफेक्ट करेगा, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब हम कैपेसिटर के का जो कैलकुलेशन होता है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। हम सभी को मालूम है कि एक कैपेसिटर जो है वो एनर्जी स्टोर करता है, और जो कैपेसिटर को एसी के लैंग्वेज में कैपेसिटिव रिएक्टेंस बोलते हैं, जो एक फार्मूला ऑलरेडी डिफाइन है। इसके बारे में फार्मूला कंप्लीट डेरिवेशन एक अलग मैटर है, लेकिन हम डिस्कस करेंगे कैपेसिटर के रिएक्टेंस फार्मूला को लेकर के। तो जैसा कि हम देखते हैं कैपेसिटर का रिएक्टेंस फार्मूला होता है XC = 1/2πfc, जिसमें C है कैपेसिटर।
तो यहाँ पे क्या होता है कि 2πf=ओमेगा। ओमेगा होता है एंगुलर वेलोसिटी ऑफ एसी सर्किट। ये एंगुलर वेलोसिटी हो गई। और ये एंगुलर वेलोसिटी कैसे होती है ये भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। 2πf जो है ये एंगुलर वेलोसिटी कैसे होती है। तो होता क्या है कि हमारा एक एसी साइकिल है, ये फ्रीक्वेंसी है, 0 मिनट टाइम पे चल रही है। तो ये जो पार्ट है ये होता है लगभग 1 सेकंड का, 1 सेकंड को लेते हैं। यही है हमारी एक फ्रीक्वेंसी है, ये एक फ्रीक्वेंसी है। तो होता क्या है ये फ्रीक्वेंसी 360 डिग्री पे के हिसाब से बनी हुई है। ये अगर हम इसको इस तरीके से ले करके जाते हैं 360 पार्ट में डिवाइड हो जाती है। इस तरीके से डिवाइड होते हुए चले जाती है। तो इसी की ये होता है, जैसे यहाँ पे हमारा पाई हो गया, ये 2π हो गया। तो ये टोटल फ्रीक्वेंसी के साथ 2πf बना इक्वल टू ओमेगा हो गया। यही हो गई इसकी एंगुलर वेलोसिटी टाइम के रिस्पेक्ट में, मतलब पर सेकंड पे, मतलब रेडियंट पर सेकंड, रेडियन पर सेकंड, ये इसका वेलोसिटी हो गया। तो हम देखेंगे कि एक्सी को हम ओमेगा के फॉर्मेट में लिखते हैं। यहाँ पे एक्सी इक्वल टू 1/ओमेगा c हो गया, ये चीज बन गई है ना। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जब कैपेसिटर किसी एसी के बीच, एसी सप्लाई के साथ, ये क्योंकि ये हमारी ऑडियो फ्रीक्वेंसी है तो ये एसी की तरह फिक्स तो नहीं रहती, वेरिएशन चलता रहता है इस पे। तो सपोज मान लीजिए एक बल्ब लगा दिए हैं यहाँ पे और एक कैपेसिटर लगा दिए हैं यहाँ पे। अगर ये दोनों प्लेट काफ़ी पास पास हैं, फॉर एग्जांपल समझने के लिए हम ले लेते हैं ये एकदम नियर है, नियर है, वो काफ़ी पास है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, जो करंट है फुल क्वांटिटी में फ्लो होगा, क्योंकि यहाँ पे डिस्टेंस बहुत पास हो गया, चार्ज हो जाएगा, करंट फुल क्वांटिटी में फ्लो हुआ। करंट फुल क्वांटिटी में फ्लो होगा क्योंकि ये काफ़ी पास है ना। अगर इसका डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता तो करंट फ्लो नहीं होता, है ना। ये फुल क्वांटिटी में फ्लो हो रहा है, मतलब ऐसे मान लीजिए एकदम शॉर्ट हो गया तो ये फुल क्वांटिटी चलेगी, थोड़ा सा पास है तो फुल क्वांटिटी थोड़ी सी कम है, उसे अपन फुल क्वांटिटी ऐसे कंसिडर कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो हाई करंट फ्लो हुआ यहाँ पे, ठीक है। जो करंट हो गया वो हाई हो गया, ठीक है। हाई होने पे क्या होता है, जो रेजिस्टेंस वैल्यू है, जिसे रेजिस्टेंस को अपन रिएक्टेंस बोलते हैं एसी के लैंग्वेज पे, है ना। तो रिएक्टेंस क्या हो गया, ये जो रिएक्टेंस वैल्यू है ये लो हो गया, क्योंकि करंट हाई हो गया तो रेजिस्टेंस है ही नहीं यहाँ पे,
तो ये लो हो गया, सपोज ये 0 हो गया, तो इस केस में क्या होगा, ये एकदम हाई पास फिल्ट्रेशन का काम करेगा। हाई पास फिल्ट्रेशन का काम कर रहा है यहाँ पे, क्योंकि जो हमारा रिएक्टेंस है वो 0 हो गया। उस कंडीशन में क्या होगा, जो ये बल्ब है ये फुल ग्लो में, फुल ग्लो होगी, बल्ब है वो फुल ग्लो हो गई। ठीक है, ये केस हो गया फर्स्ट केस से। ठीक है, केस 1 जब ये एकदम नियर है। अब सेकंड केस में क्या होता है कि एसी सप्लाई है और ये बल्ब है हमारा, और ये जो कैपेसिटर है ये बहुत दूर हो गया है। सपोज कैपेसिटर बढ़ा दिए हम लोगों ने, तो कैपेसिटर जैसे ही बढ़ा देते हैं, बीच की दूरी बढ़ जाए, बीच की दूरी बढ़ गई, तब ये क्या हो गया, ये एज ए ओपन सर्किट हो गया, ये एज ओपन सर्किट की तरह हो गया है। तो यहाँ पे क्या हो गया, रिएक्टेंस बढ़ गया, मतलब इसके बीच का जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ गया, मतलब रिएक्टेंस बढ़ गया। तो क्या हो गया, एक्स सी की वैल्यू है वो क्या है, अप हो गई। एक्स की वैल्यू, रिएक्टेंस बढ़ गया तो जो करंट है वो कम हो गया, करंट पास नहीं हो पा रहा है ठीक से, है ना। तो इस केस में जब करंट पास नहीं हो पा रहा है तो फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी 0 हो गई, है ना। जब करंट पास नहीं हो पा रहा है तो जो फ्रीक्वेंसी है वो 0 हो गई। अब इस, और जो पहले केस में थे इसमें फ्रीक्वेंसी भी है वो भी हाई हो गई हमारी, है ना, लेकिन इस केस में फ्रीक्वेंसी 0 हो गई। ठीक है, अब इन सारी चीज़ों को समझने के लिए हम इसके फॉर्मूले पे न्यूमेरिकल वैल्यू डाल के कंसिडर करते हैं। ये कैपेसिटर के केस के लिए कंसिडर करते हैं अपन, है ना। फॉर एग्जांपल ले लेते हैं कैपेसिटर के लिए, हम सपोज एक एग्जांपल लेके चलते हैं। कैपेसिटर वैल्यू C इक्वल टू 100 माइक्रोफैराड है, एग्जांपल है, एग्जांपल ले लीजिए C इक्वल टू 100 माइक्रो, समझने के लिए, है ना। हमको मालूम है एक्स सी की वैल्यू हो गई 1/2π/fc। ठीक, अब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जो हर्ट्ज में है वो कंसिडर करते हैं और रिएक्टेंस कंसिडर करते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो ये वैल्यू जो सी की वैल्यू है अगर हम यहाँ पे पुट करते जाते हैं एक कैपेसिटर की वैल्यू को, तो उस केस में क्या होता है, जो फ्रीक्वेंसी सपोज हमने 60 हर्ट्ज दिया तो हमको कैपेसिटेंस वैल्यू आ गई 26.52 ओम आ गई। ठीक, 120 के जब दे रहे हैं तो 13.269 ओम आ रही है। अगर 2500 फ्रीक्वेंसी हम दे रहे हैं तो ये वैल्यू आ 0.636 ओम। तो इस फॉर्मूले की का जो वैल्यू है, इस पे जो इस पे हमने कंसीडर करके एक वैल्यू निकाल ली है यहाँ पे, तो उस पे क्या दिख रहा है कि हम जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहे हैं रिएक्टेंस कम होता जा रहा है ना। फ्रीक्वेंसी यहाँ पे बढ़ा रहे हैं, फ्रीक्वेंसी को हम बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, तो रिएक्टेंस की वैल्यू क्या हो गई है, एक्स की वैल्यू कम होते जा रही है, फिर कम हो गई, फिर कम हो गई। तो ये जब ऐसा केस हो रहा है, रिएक्टेंस की वैल्यू कम हो रही है और फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है, तो फ्रीक्वेंसी जैसे जैसे बढ़ते जाता है तो आप देखेंगे कि हाई पिच की फ्रीक्वेंसी, हाई फ्रीक्वेंसी में ट्यूटर साउंड बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म करता है ना, जिसके कारण हमको बेस्ट क्लियर एंड क्रिस्प क्वालिटी का साउंड देखने को मिलता है।
ये एक तरीका था जो हमने कैपेसिटर को यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम बात करते हैं इंडक्टर के बारे में। अब हम इंडक्टर के बारे में बात करते हैं। इस केस में फ्रीक्वेंसी का फर्क देखने को नहीं मिलता है इंडक्टर के केस में, मतलब फर्क रहेगा लेकिन उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। आइए हम उसको एक्सप्लेन करते हैं। इस केस में इंडक्टर को एक्स एल के फॉर्मेट में रखते हैं। जो इंडक्टर है वो एक कॉइल के ही फॉर्मेट में होता है, जिसे इस तरीके लिखते हैं। और एक्स एल का जो इंडक्टिव फार्मूला होता है 2πf L के फॉर्मेट में होता है। जो ये एल की वैल्यू है ये इंडक्टिव वैल्यू है ना। तो एक बार हम इसके लिए भी एग्जांपल कंसिडर करते हैं। सपोज एल की वैल्यू लेते हैं 10 मिली हेनरी, ठीक है। अब यहाँ पे हम फ्रीक्वेंसी अप्लाई करते हैं, फ्रीक्वेंसी देते हैं और यहाँ पे रिएक्टेंस को लेते हैं। तो यहाँ पे भी 60 हर्ट्ज दिए तो रिएक्टेंस आया 3.769। फिर यहाँ पे 120 हर्ट्ज दिए तो ये आता है 7.5398। और 2500 की फ्रीक्वेंसी जब हम इस पे ले कंसिडर करते हैं 1090796 ये आती है। तो इससे हमको क्या समझ आ रहा है, इस पे डिस्कस करते हैं। तो इस केस में हम ये समझ रहे हैं फ्रीक्वेंसी के साथ साथ रिएक्टेंस भी बढ़ रहा है। क्या हो रहा है, फ्रीक्वेंसी बढ़ रही रिएक्टेंस भी बढ़ रहा है ना। तो इस केस में क्या होता है, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जा रहे हैं रिएक्टेंस बढ़ता जा रहा है। इसका मतलब क्या है कि हम अगर ज़्यादा फ्रीक्वेंसी को बढ़ा रहे हैं तो ये क्या है, रेजिस्टेंस, जो अपन रिएक्टेंस बोल रहे हैं ये रेजिस्टेंस है। फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो रही है, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हो गई, इसका रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो गया, है ना। तो ज़्यादा रेजिस्टेंस अगर हो जाता है, अपन हाई फ्रीक्वेंसी सपोज कंसीडर करते हैं, हाई रेजिस्टेंस हो गया, तो हाई रेजिस्टेंस होने के कारण क्या होगा, एम्पलीफायर डैमेज हो जाएगा, डैमेज्ड हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस केस में हम लो फ्रीक्वेंसी ही को कंसीडर कर देते हैं। लो फ्रीक्वेंसी को कंसीडर करते हैं, जिसके कारण लो फ्रीक्वेंसी होने के कारण क्या होता है कि बूमिंग साउंड है इंक्रीज हो जाती है। ये चीज हमको इंक्रीज हो जाती है, तो ये चीज हम कहाँ देखने को मिलता है, सबवूफर में। तो इसके पीछे कई बार देखने को मिलता है, आपको गेन सेट करने के लिए दिया होता है सबवूफर पे। तो ये यही कारण है कि इसकी फ्रीक्वेंसी सपोज 18 हर्ट्ज टू ले करके 120 हर्ट्ज या कभी कभी 360 हर्ट्ज के आसपास कंसीडर करते हैं। तो जिससे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बूमिंग साउंड करता रहता है ये। अब ये लो फ्रीक्वेंसी का भी जो प्रोसेस था वो भी हो गया, और यही दोनों केस हैं जिनको लेकर के हम आगे किसी स्पीकर का नेटवर्क डिज़ाइन करेंगे तो उसमें भी ये सारी चीज़ें कवर करेंगे, है ना। तो एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, है ना। क्वेश्चन है कि हमारे पास सेम केबल, हमारे पास दो केबल हैं, केबल 1
टू, केबल 1 और केबल 2। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, आप बताएंगे कि क्या इसमें क्या चीज़ सही है ना। मान लीजिए केबल 1 पे इसका गेज सेम है, मतलब केबल 1 का जो मेटल का थिकनेस है वो सेम है। इसमें भी सेम है, गेज सेम है, लेंथ है, लेंथ है, लेंथ भी सेम है, बट वेट अलग अलग है। वेट डिफरेंट है, डिफरेंट है। तो आप ये बताइए कि ये इनके साउंड क्वालिटी में डिफरेंस होगा कि नहीं। डिफरेंट होगा कि नहीं, अगर होगा तो क्यों होगा। थैंक यू चैनल पे बने रहने के लिए। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अब नए चैप्टर में मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ बहुत जल्दी। थैंक यू।